नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल दिव्य विज्ञान पर। आज के इस वीडियो में हम आपको सर्दी जुकाम और खांसी को दूर करने के घरेलू इलाज के बारे में बताएंगे। इसे दूर करने के लिए आपको सबसे पहले अदरक को बारीक काटकर उसका रस निकाल लेना है और कुछ काली मिर्च को भूनकर पाउडर बना लें। अदरक का रस, मिर्च के पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और थोड़े से शहद को आपस में मिश्रित कर गाढ़ा पेस्ट बना लें। अब इसे छोटा गोला आकार दें जिससे यह टॉफ़ी की तरह दिखे। इसे अपने मुंह में डालकर करीब 10 से 15 मिनट तक चूसते रहें। इस तरह इसे दिन में कम से कम 2 बार जरूर दोहराएं। इसके अलावा गर्म दूध और हल्दी पाउडर सर्दी और खांसी के सबसे कारगर इलाजों में से एक है।